नमस्कार दोस्तों, आप लोगों का अपना चैनल 24 स्टडी वाला पर स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आप लोगों को जो एनटीपीसी का टाइपिंग टेस्ट हुआ था फर्स्ट शिफ्ट का, उनका एग्ज़ाम का डेट आ गया है और यह रेशेड्यूल हुआ है। इसको मैं आपको दिखा देता हूँ इसका वेबसाइट पे। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे लिखा है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे की तरफ से आया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे देखिए दिया कि दी फर्स्ट शिफ्ट कंप्यूटर बेस्ड स्किलिंग टाइपिंग स्किल टेस्ट अगस्त जो हुआ था आपका 19 की अगस्त, यह 12 तारीख को जो हुआ था, इसमें बोला कि इसको रिशेड्यूल किया गया है। देखिए यहाँ पे लिखा है री एग्जाम फॉर द कैंडिडेट हु अटेंड द फर्स्ट शिफ्ट कंप्यूटर बेस्ड टाइपिंग स्किल टेस्ट अगेंस्ट 2019 22/8/2022 को नाउ शेड्यूल, अब फिर से इसे शेड्यूल किया, हेल्ड ऑन 27/8/2022 को, मतलब 27 तारीख को आपका एग्जाम होगा। और इसके आगे देखते हैं द लिंक ऑफ व्यूइंग ऑफ एग्जाम सिटी और एग्जाम डेट डाउनलोडिंग फॉर ट्रेवल अथॉरिटी फॉर SC/ST कैंडिडेट विल बी मेड अवेलेबल ऑन वेबसाइट ऑफ 19 तारीख, मतलब 19 तारीख को आपको सिटी का कन्फर्मेशन मिल जाएगा 19 तारीख को। और आगे देखिए दोस्तों, यहाँ पे बोल रहा कि जो एडमिट कार्ड आपका डाउनलोड होगा वो है डाउनलोडिंग ई कॉल लेटर, जो है आपका 4 दिन पहले आपका डाउनलोड होगा, जिसकी आप लोग जानते हैं कि हमेशा जो RRB का एडमिट कार्ड होता है 4 दिन पहले ही डाउनलोड होता है। और इसके बाद दिखा देखिए कैंडिडेट आर एडवाइज टू द रिफर ओनली फॉर द ऑफिशियल वेबसाइट ऑफ RRB फॉर लेटेस्ट अपडेट, मतलब कि आपको RRB की वेबसाइट से ही आपको देखना है कोई भी चीज़, अगर कोई भी चीज़ अपडेट हो रही है तो। बाकी और जो भी चीज़ें हैं वो सब फर्जी हैं। बस इस वीडियो में इतना ही बताया गया दोस्तों। ये जो नोटिफिकेशन आया आप लोग इसको देख सकते हैं। मैं इसको आप लोगों के यूट्यूब चैनल पे भी मैं डाल दिया हूँ, जो विद्यार्थी उसको देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं दोस्तों। चलिए दोस्तों, धन्यवाद। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा हुआ तो प्लीज़ मेरे चैनल को शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। धन्यवाद।